बार पिछले दिनों पार्टी बना के हटे हैं वीरो कहने देते हो कुर्सी ओपन गया छेड़ा साथी आत्मा थे आरतिया ने सिद्धि गोली मार के शहीद करता पर सारे पंजाब दे विच थम बन के खड़ गया तू बाद दे विच प्रभु कुर्की नहीं करा सकया पंजाब दे विच ऐने जी ने साधु सिंह तख्तू पुरा अमृतसर दे विच आवाज करा मैं जमीन तो आन गया सी वीर सिंह लोको के दे गुंडिया ने कुट कुट के मारता उस बाद दे विच प्रभु आवाज करा देश की जड़ी हैगी है उसे कुल घरेलू उत्पादन के योगदान पाया पर जो साडिया सी मामा पैड़ा नूं साडे बजुर्गां नूं किसानां नूं पुछदे आ उन्हां नूं पेंशन 700 मिलती है सानू 15,000-20,000 जो साडी उम्र हो जाए क्यों नहीं जड़ी हैगी है सानू पेंशन दित्ती जांदी क्यों नहीं सानू सहूलतां दित्तियां जांदियां असीं 8 घंटे दे मुलाजम नहीं मजदूर किसान जां साडियां बीबियां ओह मामा पैड़ा ओह 24-20 घंटे दे मुलाजम ने ਉਹ ਨਾ ਹੀ ਸਵੇਰਾ ਦੇਖਦੀਆਂ ਨਾ ਰਾਤ ਦੇਖਦੀਆਂ ਨਾ ਉਹ ਧੁੱਪਾਂ ਦੇਖਦੀਆਂ ਨਾ ਉਹ ਠੰਡਾਂ ਦੇਖਦੀਆਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡੀ ਲੜਾਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਆ ਅਸੀਂ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਚਲਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਉਸਦੇ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰੀ ਆਪਣੀ ਕਿਰਤ ਦਾ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਉਸ ਪੈਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਫਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ 1% ਖੋਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡਾ ਉਹ ਪੈਸਾ ਪਾਇਆ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁੱਧ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਹੂਲਤਾਂ ਨਾ ਮਿਲਣ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਕੋਈ ਸੁਰੱਖਿਆ ਨਾ ਹੋਵੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਜੇ ਸਾਡੇ ਲੜਦੇ ਹੋਏ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਜਾਈਏ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ 20-50 ਲੱਖ ਦੇਣਾ ਦਾ ਕੀ ਗੱਲ ਜੋ ਸਾਡੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਨੇ ਕਿਹਾ 5 ਲੱਖ ਤੱਕ ਦੀ ਮਦਦ ਨਹੀਂ ਔਰ ਜੇ ਜਿਹੜਾ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਦਿੱਕਤਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲ ਕੋਈ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਤਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕੋਈ ਸਪਰੇਅ ਚੜ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਲਈ ਕੋਈ ਕੇਂਦਰ ਦਾ ਸਰਪੱਖੀ ਕਾਨੂੰਨ ਨਹੀਂ ਮੰਗੀ ਸੀ ਦਿੱਲੀ ਰੱਖੀ ਸੀ ਕਾਮਰੇਡ ਲਾਲਚੰਦ ਜੀ ਸਰਦੂਲਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਜਮਹੂਰੀ ਕਿਸਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਸੂਬਾ ਕਮੇਟੀ ਮੈਂਬਰ ਹਨ ਸੋ ਆਓ ਜੀ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਕੁਝ ਜਿਹੜੇ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਨੇ ਉਹ ਆਪਾਂ ਪੁੱਛੋ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਕਾਮਰੇਡ ਲਾਲਚੰਦ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀ ਅਤੇ ਇਹ ਮਤਲਬ ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਜੀ ਇਹ ਬਿੱਲ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਪਾਸ ਤਾਂ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਜੀ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਅਤੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਪੂਰਾ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਆਪਾਂ ਰਿਲਾਇੰਸ ਦੇ ਪੰਪ ਵੀ ਘੇਰੇ ਹੋਏ ਨੇ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਰੇਲ ਦੇ ਮਾਰਗ ਵੀ ਘੇਰੇ ਹੋਏ ਨੇ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਜੀ ਟੋਲ ਪਲਾਜ਼ੇ ਵੀ ਘੇਰੇ ਹੋਏ ਨੇ ਅਤੇ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਸਿੱਟਾ ਲਿਖਣ ਦੀ ਆਸ ਹੈ ਜੀ ਇਹਦਾ ਸਿੱਟਾ ਲਾਜ਼ਮੀ ਨਿਕਲੇਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਜੀਵਨ ਮਰਨ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਸਮੁੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਲੋਕ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਖੇਤੀ ਲੋਕ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਖੇਤੀ 'ਤੇ ਨਿਰਭਰ ਕਰਦੇ ਆ ਅੱਜ ਵੀ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਖੇਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਿਰਭਰਤਾ ਉਹ 60% ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿਸਾਨ 'ਤੇ ਨਿਰਭਰ ਕਰਦੇ ਆ ਅੱਜ ਵੀ ਲੋਕਡਾਊਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਸਾਡੀ ਇਕਨੋਮੀ ਔਰ ਮਾਈਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲੀ ਗਈ 24 ਤੱਕ ਅਤੇ 3.5% ਪਲੱਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਖੇਤੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਇਹ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਘਰਾਣਿਆਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਖੇਤੀ ਨੂੰ ਇਹਦਾ ਸਿੱਟਾ ਇਹ ਨਿਕਲੇ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਧਿਰਾਂ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਭੱਜਿਆ ਹੋਇਆ ਬਾਕੀ ਦੇਸ਼ ਦੀਆਂ 22 ਸਟੇਟਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਮੀਡੀਆ ਉਹ ਦਿਖਾ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਔਰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 5 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ 6 ਘੰਟਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਮਤਲਬ ਉਹ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ
और सूबे के अंदर ही केंद्र के अंदर जो मीटिंग 262 जथेबंद किसान दी कर रही हैं वो अगला प्रोग्राम देनगिया जो कि आने वाले समय के अंदर 25, 26, 27 नवंबर में किसान अंदोलन दिल्ली के दिल्ली वाल मूव कर रहा है। 26 से 27 नवंबर में किसान मार्च करेंगे उसे पार्लीमेंट में और 26 नवंबर में साढ़े देश की जिन्हें भी मजदूर ने वो सारे हड़ताल से जा रहे हैं। सो इस मजदूर किसान का साझा मुद्दा बना के इस तखा संघर्ष किया जाएगा और जोड़े कानून बनाए हैं किसान विरोधी खेती विरोधी भी ये मतलब जोड़े कह दिए खपतकार विरोधी भी ने जो अज आप देखते हैं कि जो प्याज 150 रुपये किलो बिक सकता है तो उन्होंने दिनों के जो गरीब लोग है जिन्हों आटा बाजार तो अच्छ 20 रुपये 25 रुपये मिलता तो हो सकता है भी वह 100 रुपये किलो भी मिले। इस करके मतलब जी ठीक है तुम कह रहे हो भी जो संघर्ष है वह तिखा हो सकता है पर तुम ए देखो भी जो अगला महीना आ रहा है वह खेती का जोड़ा है कम का क्योंकि आप हम झोने वट रहे हैं जहाँ आप नरमे चुक रहे हैं पर आप सौनी की फसल भी बीजनी है हाड़ी की फसल भी है जी वो सौनी की फसल संभालनी है तो हाड़ी की फसल आप बीजनी है तो वो तुम किमें एडजस्ट करोगे जो है ना दायरा भी बढ़ रहा है गिणती बढ़ रही है किसान के हर चुल्हे तक यह गल चली गई है कि जे ये खिलाफ ना लड़े तो साड़ी होंद ही खत्म हो जाऊगी साड़ी किसानी की ना जमीन बचनी है ना साड़िया जी किरत का वह कोई मुल पाना है। इस करके जो बड़ी गिणती के लोग जो खेती जुड़े हुए है वो ये शामिल हो रहे हैं और जथेबंदियों के घेरे तो भी बहुत वड्डा पिंड लोग आप मुहारे तुरे हुए है और जी खेती बीजनी है जी बढ़नी है वह कंबाइन ने बढ़नी है और किसान झोना मंडिया भी देखो आ रहे हैं तो साढ़े जोड़े ये कट्ठ है वह भी बढ़ रहे हैं गर्मी की जगाई भी हो रही है किसान इधर भी आ रहे हैं तो ये कोई गल नहीं है असी क्योंकि मशीनरी युग है मशीन ने आके काम जरा दिनों का घंटे च कर देना ट्रैक्टर नाल बहाई बिजाई होंगी है तो किसान का बहुता वाला हिस्सा वो इस संघर्षा वालू आएगा और अभी बिजाई भी करा तो संघर्ष भी लड़ा दोनों चीज़ें नालों नाल ही चलते रहनगियाँ क्योंकि जो नरमे का घोल पिछले 5 साल पहला चलिया उदों भी आही महीना से कत्ते का महीना से उदों भी एक किसानों का घोल असं जित के निकले से और कणक भी बीजी से और नरमे की जो मुआवजा वह भी लैके हटे से इस करके कोई गल नहीं है साढ़े वास्ते असी ये दोनों चीज़ा मिला के कर रहे हैं एडजस्टमेंट हो रही है जो अज 15 किसान आ रहे हैं तो दूसरे 15 किसान अपने खेत काम भी कर रहे हैं हर पिंड धन्यवाद जी थोड़ा लालचंद जी क्योंकि देखा जी भी जिहड़ी लड़ाई है एक पासे सरकार ने तो बिल बना के कानून बना दिता पर जिहड़े दूसरे पासे किसान ते मजदूर जथेबंदियां ने वह इन्हू रद्द कराने के जुटिया हुई ने ते लड़ाई जिहड़ी वो आर पार चल रही है। चलो वेखदे आ जी अगे की बन रहा है। सो ब्यूरो रिपोर्ट जगजीत बारू सिंह सग्गू पंजाबी सांझ टीवी चैनल जर्मन।